अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, यकीनन आप खैरियत से होंगे। सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है। अक्सर बच्चों और बड़ों को खांसी की बहुत ज़्यादा शिकायत रहती है। तो दोस्तों आज आपके लिए हर्बल नुस्खा लेकर आई हूँ जो कि बहुत ज़्यादा आजमूदा है और नहायत आसान और सस्ता है। आपने करना क्या है, बस आपने अमरूद लेने हैं, उनको आपने चूल्हे पे रख के जला लेना है। ये मतलब आपने चूल्हे को ऑन करना है और चूल्हे पे इस तरह अमरूदों को लगाकर आपने चूल्हे के ऊपर रख देना है और साथ साथ आपने इनको घुमाते रहना है ताकि ये चारों तरफ से जल जाए। अब आप इनको 5 से 10 मिनट तक इनको इस पे चूल्हे पे जला लें ताकि ये अच्छी तरह से हो सके। ये देखिए आप, मैं इसको साथ साथ घुमा रही हूँ। अमरूद अब जलना शुरू हो गए हैं। आपने इसको साथ साथ घुमाना है ताकि ये चारों तरफ से जल जाए अच्छी तरह से। जी व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि अमरूद हमारे जो है बिल्कुल जल चुके हैं। चारों तरफ से मैंने इनको अच्छी तरह से जला लिया। इसी तरह आपने चूल्हे पे रख के और ये किसी भी छुरी के साथ या किसी कांटे के साथ भी आप इसको लगा सकते हैं ताकि आपके हाथ ना जल सके। तो अब ये चारों तरफ से आप देख लें अच्छी तरह, ये चारों तरफ से जल चुके हैं। अब हम चूल्हे को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए प्लेट में रख देंगे। तो व्यूअर्स, हमने इसको प्लेट में ठंडा होने के लिए इसको कुछ देर के लिए रख देंगे। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि अमरूद बिल्कुल काले हो चुके हैं। अब हमने इनके ऊपर से ये जो कालक है इसको उतार लेना है छुरी की मदद से। लेकिन प्लीज़ ये ज़रूर देखिएगा कि अमरूद ठंडे हों क्योंकि हाथ भी जल सकता है आपका। ये हमने इसके ऊपर से ये सारी कालक जो है उतार ली है और इसके ऊपर से भी उतार लेंगे। ये कुछ नरम भी हो जाएंगे। अमरूद खाने के वैसे भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। इनसे कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होती है अगर आप मुस्तकिल तौर पे खाएं। ये हमने इसको उतार लिया, अभी इसको हम धो लेंगे। व्यूअर्स, आपने देखा कि मैंने अमरूदों के ऊपर से छिलका उतार दिया और ये मैंने इसके पीसीस अब मैं कर रही हूँ। अब आपने अच्छी तरह पीसेस करने के बाद आपने थोड़ा सा नमक डालना है इसके ऊपर और हल्की सी काली मिर्च। और जिनको भी खांसी है वो इसको तकरीबन रोज़ाना खाएं तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजल व करम से उनको ज़रूर आराम आएगा। तो इंशाल्लाह आप दुआओं में मुझे याद रखिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो तक। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो अल्लाह हाफ़िज़, नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफ़िज़।